हेलो गाइज, मैं सोनू। तो फिर से मैं एक वीडियो लेकर चला आया हूँ। तो आप देखते रहिए। ये एक होम थिएटर है। तो आप देखिए, ये एक होम थिएटर है। इसका बेसिक प्रॉब्लम है, पीछे जो स्पीकर का पॉइंट है, ये देखते रहिए। ये जो सॉकेट है, ये चारों सॉकेट है, ये इनपुट का और ये चारों आउटपुट का। तो ये रेड जो सॉकेट, ये दोनों में स्पीकर चल रहा है, और वाइट जो सॉकेट है दोनों, इसमें स्पीकर नहीं चल रहा है। तो इसे मैं रिपेयर करूँगा। तो दोस्तों, मेरे चैनल पे जो नया है वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को फॉलो कीजिए और कमेंट में कमेंट कीजिए। पहले इसे खोलूँगी, खोलकर मैं आप लोगों को दिखाऊंगी इसका प्रॉब्लम क्या है और कैसे रिपेयर करना है और क्या क्या चेंज करना है। मैं इसका नाट खोल लूँगी, उसके बाद मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगी वो इसका प्रॉब्लम क्या है। पहले जो इसका नाट है वो मैं खोल लूँगी। तो आप देखिए, मैं इसका नाट खोलती हूँ। दोस्तों, इसका नाट मैंने खोल लिया। पीछे का जो ढक्कन है उसको खोलूँगा, खोलकर आप लोगों को दिखाऊंगा तो इसका क्या प्रॉब्लम है। तो आप देखते रहिए। तो मैं इसका ढक्कन खोल लिया। देखिए, यहाँ पे ये सर्किट है। इस सर्किट का आईसी का नंबर है 2030। ज़्यादातर 2030 नंबर ही होम थिएटर में यूज होता है। इसी को चेक करूँगी, उसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगी कि क्या प्रॉब्लम है। तो पहले मैं लाइन दूंगी इसमें। इसको लाइन देकर मैं मल्टीमीटर लेकर चेक करूँगी। इसमें लाइन दे दिया हूँ। अब देखिए, इसमें लाइन आ गया है। जो चारों पॉइंट है आउटपुट का, इसमें बॉक्स लगा लूँगी मैं एक, और एक बॉक्स लगाकर आप लोगों को दिखाऊंगी कि कौन सी पॉइंट में बॉक्स चल रहा है और कौन सी पॉइंट में बॉक्स नहीं चल रहा है। दोनों पे चल रहा है और दोनों पे नहीं चल रहा है। तो आप लोगों को दिखाऊंगी और दिखाकर कौन सी दोनों ख़राब है तो उस दोनों को रिपेयर करके दिखाऊंगी। तो मैंने इसका जो मेमोरी कार्ड का जो पॉइंट है, मैंने मेमोरी कार्ड लगा लिया। तो आप देखते रहिए। ये गाना तो चल रहा है, लेकिन कौन सी पॉइंट में चल रहा है या कौन सी पॉइंट में नहीं चल रहा है आप लोगों को दिखाऊंगा। आप इस पर देखिए। ये दोनों में जो रेड वाला है, रेड वाला दोनों है, इसमें चल रहा है। ये देखिए, इसमें दोनों में, इस दोनों में चल रहा है, लेकिन इस दोनों में नहीं चल रहा है। जो वाइट वाला जो पॉइंट है, इसमें नहीं चल रहा है। तो ये मैं रिपेयर करूँगी। तो इसको मैं हटा लूँगी, बॉक्स को मैं हटा लूँगी। तो इसको ऑफ कर देकर मैं आईसी को चेक करूँगी कौन सी आईसी ख़राब है। इस तीनों आईसी है। इस तीनों में मैं आप लोगों को बताऊँगी। ये जो देखिए, ये जो तीनों आईसी है, ये एक आईसी, ये जो सबवूफर है, इसमें बेस होता है। तो ये एक आईसी सबवूफर के लिए, और दोनों आईसी, चार जो स्पीकर है, एक आईसी में दोनों बॉक्स होता है और एक आईसी में दोनों बॉक्स होता है। तो दोनों आईसी में चारों बॉक्स चलता है। एक आईसी ख़राब है, इसको मैं चेक करूँगी। ये आईसी ख़राब है या ये आईसी ख़राब है, इसमें इसको चेक करूँगी और चेक करके मैं चेंज करूँगी। चेंज करके आप लोगों को चला कर दिखाऊँगी। तो आप लोगों को देखते रहिए कौन सी आईसी ख़राब है, मैं चेक करूँगी। तो मैं
फिर से लाइन देती हूँ इसको चेक करने के लिए। एक मल्टीमीटर लेती हूँ तो आईसी पे वोल्टेज आ रहा है या नहीं आ रहा है मैं पहले चेक करूँगी, उसके बाद आप लोगों को बोलूँगी तो इसका प्रॉब्लम क्या है। तो आप मीटर पे ध्यान दीजिए, मैं 50 वोल्ट में मीटर का जो रेगुलेटर है इसमें 50 वोल्ट में डीसी 50 वोल्ट में दे दिया हूँ। इसको आईसी पे जाकर मैं चेक करूँगी। तो पहले ये जो वाइट वाला है आउटपुट का, ये देख कर लूँगी कि कौन सी पॉइंट है और कौन सी तार है। ये जो दोनों तार आ रहा है, एक रेड वाला और एक वाइट वाला तार है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए मीटर का रेगुलेटर है, इसको मैं 50 वोल्ट में दे दिया हूँ और मैं आईसी का वोल्ट को चेक करूँगा। आईसी को जो तीनों आईसी में 12 वोल्ट 12 वोल्ट आकर इसका जो सर्किट में तीनों पॉइंट में लगा है, ये 12 और ये 0 और ये 12, ये तीनों तार आ रहा है। इसमें आकर डीसी होकर ये ट्रांसफार्मर से आ रही है वो एसी वोल्ट इस डायोड में आ रहा है। इस डायोड में आकर डीसी होकर ये जो फ़िल्टर कैपेसिटर है इस फ़िल्टर कैपेसिटर में आ रहा है और फिल्टर होकर नेगेटिव और पॉजिटिव 12 वोल्ट आकर इस तीनों आईसी में आ रहा है। इस तीनों आईसी में देखिए, इस तीनों आईसी में आ रहा है। मैं आप लोगों को मीटर से वोल्ट चेक करके दिखाती हूँ, अब देखते रहिए। मैं थोड़ा लाइन देकर दिखाती हूँ। मैं लाइन दे दिया तो इसको पहले 12 वोल्ट आ रहा है या नहीं आ रहा है चेक करूँगी। देखिए मैं वोल्ट को चेक करूँगी, तीनों आईसी में आ रहा है। तो एक आईसी इसमें ख़राब है, आप लोगों को मैं दिखाऊंगी कौन सी आईसी ख़राब है। तो इसको मैं पहले बंद कर देती हूँ। अब देखिए ये जो तीनों तार है इसमें एक तार का दोनों पॉइंट है और एक तार का दोनों पॉइंट है। ये चारों पॉइंट का दोनों तार है और एक ग्राउंड है। तो इसमें ये जो ब्लैक तार है, ये जो रेड तार है, ये ग्राउंड का और ब्लैक वाला एक स्पीकर का, ये एक वाइट वाला एक स्पीकर का। तो आप लोगों को दिखाऊंगा कौन सी तार में कौन से आईसी का कौन सी तार में। ये जो वाइट वाला तार, अब देखिए इसमें ठीक से देखिए, ये जो वाइट वाला सॉकेट है इसका जो तार गया है, इस दोनों का तार गया है स्पीकर का लाइन का। ये जो पॉइंट देख रहा हो आप, रेजिस्टेंस देकर यहाँ से यहाँ पर शॉर्ट किया गया है। रेजिस्टेंस देकर ये जो स्पीकर का लाइन आ रहा है आईसी से, तो ये लाइन यहाँ से आईसी तक गया है। ये लाइन आप देखिए, ये लाइन आ रहा है यहाँ से यहाँ से यहाँ पर एक जंपर है, यहाँ पर एक जंपर लगा हुआ है। तो इसमें आकर ये जो मिडिल का आईसी है, ये मिडिल का आईसी ख़राब है। तो इस आईसी को मैं पहले चेंज करूँगी और आप लोगों को दिखाऊँगी। चेंज करके आप लोगों को ये जो वाइट वाला पॉइंट है इस दोनों में गाना चल रहा है या नहीं चल रहा है आप लोगों को दिखाऊँगी। तो आप लोग देखते रहिए। मैं इस आईसी को पहले ओपन करूँगी और एक नया वाला आईसी लगाऊंगी, उसके बाद चेक करूंगी। तो मैं पहले इस आईसी को ओपन कर लेती हूँ। पहले इसको खोलना पड़ेगा, इसका जो नाट देखिए, ये जो मिडिल आईसी का नाट है, इसको भी आईसी का नाट मैंने खोल लिया और आईसी को मैं ओपन करूँगी। तो आप देखिए यहाँ पर मैं आईसी को ओपन करूँगी। आईसी है, तो इस आईसी को मैं एक नया वाला लगाऊंगा। तो मैं एक नया वाला आईसी ले लेता हूँ। तो देखिए मैंने एक नया आईसी ले लिया हो। इस आईसी को अगर लगाऊंगा
लगा दिया, इसको टाइट कर दिया। मैं फिर से उसके बाद मैं झाल कर लूँगा। तो इसका झाल हो गया है। इसके बाद में फिर से जो स्क्रू था इस बोर्ड का लगा हुआ था वो मैं फिर से लगा दूंगी। तो दोस्तों, इसका किट का जो नाट था वो मैंने लगा लिया और आईसी का भी नट लगा दिया, टाइट कर दिया। तो इसके बाद मैं चेक करूँगी चारों पॉइंट पे स्पीकर चल रहा है या नहीं चल रहा है। आप देखते रहिए। मैं फिर से इसको लाइन दूँगी, इलेक्ट्रिक सप्लाई दूँगी। तो आप देखिए मैंने दे दिया। तो इसका लाइन जो आ गया, मैं इसका लाइन दे दिया हूँ। अब देखिए, तो इसके बाद में इसका जो चारों पॉइंट है हम बॉक्स का तार लगा देंगे। इस पॉइंट वाला पॉइंट में बॉक्स नहीं चल रहा था, नहीं बज रहा था, तो इसमें फिर लगा देंगे। और भी गाना बज रहा है, चल रहा है, आप देखिए इसमें भी चल रहा है और इसमें भी जो चारों पॉइंट है, इस आईसी को चेंज करने के बाद ये चारों पॉइंट चल रहा है। इसका जो दोनों पॉइंट है और एक आईसी खराब हुआ था, इसका दोनों पॉइंट का जो आईसी था वो खराब हो गया था, उसको मैं चेंज कर दिया। तो चारों पॉइंट में उसका दोस्तों, मेरे चैनल में जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलना। और इस तरह का नए नए वीडियो लेकर हर रोज़ आने वाला हूँ। तो आज के लिए इतना ही।